गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, टुडे आवर टॉपिक इज इंट्रोडक्शन एंड स्कोप ऑफ प्लांट एनाटॉमी। एनाटॉमी वर्ड हैज कम फ्रॉम टू डिफरेंट वर्ड्स, एना मीन्स एज अंडर एंड टेमेन मीन्स टू कट। एनाटॉमी मीन्स स्टडी ऑफ इंटरनल स्ट्रक्चर, सो प्लांट एनाटॉमी मीन्स स्टडी ऑफ इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ द वेरियस ऑर्गन्स ऑफ द प्लांट। एटा आगे जानते समझते। So it also includes the structure of cell, which makes the basic unit of all living organisms, including plant. The organization ta tumhe janicho, cell ta misiki kon create korchi, tissue create korchi, then tissue sabu misiki tissue system, then tissue system misiki organ, then organ system, then last living organism. So the study of cell also include in plant anatomy. Therefore, plant anatomy ka definition ho chi dekha. Plant anatomy is a branch of botany deals with the study of internal structure of plant organs through techniques of section cutting and observation under microscope. As you all know, Theophrastus is the father of botany. He also worked on internal structure of plants and viewed that plants are made up of tissue and cells. After Theophrastus, Dujana scientist Marcello Malpighi and Nehemia Grew, they both laid the foundation of plant anatomy. The Marcello Malpighi jahabi study kale se tanko book re gote publish kale sabu jaka work, se book ra name hochi Anatom Plantarum. In 1675 and Nehemia Grew jaha bhi tankara jo study kale plant anatomy upre se madhya gote book re tankara work sabu publish kale se book deta hochi physiological history of plants and the anatomy of plants. In 1682 then other scientist manne bhi ta pare pare investigation started kale aur Nehemia Grew jota ki prayato parenchyma then vessels cortex e sabu plant part upre sabu स्टडी कले तो पेरेन्काइमा वन टाइप ऑफ टिश्यू ए सब भेसल एंड कॉर्टेक्स ए सब जगह हमें इन डिटेल आगो को पढ़िला। देन नेक्स्ट साइंटिस्ट होची ह्यूगो वॉन मॉल, ए साइंटिस्ट कौन कले आउरी डिफरेंट वेरियस पार्ट प्लांट पार्ट्स जोटा कि एपिडर्मिस हला जोटा कि आउटर कवरिंग ऑफ द प्लांट पार्ट ता उपरे डिटेल स्ट्रक्चर स्टडी कले एपिडर्मिस बार्क ए सब एटसेट्रा। देन नेक्स्ट साइंटिस्ट होची कार्ल वॉन नेगेली, ही फोकस्ड ऑन स्टडी ऑफ टू टाइप्स ऑफ वास्कुलर बंडल दैट इज जाइलम एंड फ्लोएम। जाइलम एंड फ्लोएम विषय जानचो, फ्लोएम कोनटा करची वाटर कंडक्शन रे हेल्प करची एंड फ्लोएम फूड कंडक्शन रे। हानस्टेन द साइंटिस्ट से कौन कले ही पुट फोर्थ the histogen concept, the different layer jaka achi e jo leaves ra stem ra se sabu histogen concept ta present achi ta upre se study kale. Then next Haberland se kon kale tissue ku 12 type differentiate kale according to their function. The Haberland कौन कले he classified 12 types of tissues according to their different functions. Then next Edward Van Tiengham and Edward Jeffrey से मैंने कौन कले both worked on stellar organization. Steel र development केमती हैला जोटा की phanerogams and fawn रे ता उपरे study कले. Then in the beginning of 28th century
emphasis was given to structural development of histogenesis, zonation, origin and development of flower, etc. upre study karagala 28th century re. Okay, then eta hauchi sabu jaka introduction, detail na hole bi overall. Then scope of plant anatomy. The scope of plant anatomy has been extended into many other fields like systematic or taxonomy, forensic study and pharmacognosy, and became the applied branch. तो मेनली तीन टा तुम सिलेबस अनुसार तीन टा दे जोटा कि फास्ट आसमाकोग्नोसी देन सेकेंड रे सिस्टमेटिक्स और टैक्सोनोमी देन थर्ड वन टा होची फॉरेंसिक स्टडी तो तुम सिलेबस अनुसार ये तीन टा अच्छी अल्टरनेटिव रे क्वेश्चन पड़ू तो ये तीन टाक तुम भलसे स्टडी करो. तो फर्स्ट देखिबा फार्माकोग्नोसी. तो फार्माकोग्नोसी फील्ड रे प्लांट एनाटॉमीटा केमती यूजफुल हो पार्च. तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल फार्माकोग्नोसी द वर्ड वाज फर्स्ट इंट्रोड्यूस्ड बाय सैडलर इन 1815 इन हिज बुक अनालेक्टा फार्माकोग्नोस्टिका. Pharmacognosy is a branch of pharmacology and deals with the medicinal substance, that is drugs, from natural resources like plants, animals and minerals. Prior to a drug by plant ko hi dependent kara jaye as compared to animals and minerals. The plant of various parts present hochi jenti ki root hala, stem, bark, leaves, then petals, sepal, every part. The every part re किसी ना किसी केमिकल्स प्रेजेंट होची जोटा कि ड्रग क्रिएट करिबारे हेल्प करची. जेंती कि ऑलरेडी जानच फॉर एन एग्जांपल क्विनाइन. क्विनाइन टा कौन पेनिस होची जोटा कि सिंकोना प्लांट रु बाहर मलेरिया ड्रग पे. देन इंसुलिन सम ऑफ एग्जांपल मु लिखि दउची. देख सम केमिकल्स जोटा कि ड्रग पे यूजफुल होची जेंती कि क्विनाइन, बार्क ऑफ सिंकोना ताठु ड्रग एक्सट्रैक्ट करा जाउची. देन इंसुलिन रूट ऑफ डालिया, डालिया प्लांट रो रूट रु एक्सट्रैक्ट करा जाउची. देन मॉर्फिन अनराइप सी पॉड्स रु बाहर करा जाउची, एक्सट्रैक्ट करा जाउची. देन कोडेन पॉपी प्लांट्स रु. तो वेरियस जो केमिकल्स जाको प्रेजेंट होउची प्लांट रो पर्टिकुलर पार्ट रे प्रेजेंट होनी, डिफरेंट प्लांट पार्ट रे प्रेजेंट होउची और डिफरेंट स्पीशीज रे डिफरेंट प्लेस रे और प्लांट पार्ट रे प्रेजेंट होउची एंड आल्सो डिफरेंट कंसंट्रेशन रे. सब जाको प्लांट रे कंसंट्रेशन सेम न थाए, तार क्वालिटी एंड क्वांटिटी डिफरेंट ही प्रेजेंट रहे. व्हाइल सम स्पेसीज शो ग्रेटर कंसंट्रेशन ऑफ द केमिकल विदाउट एनी कंटामिनेशन ऑफ अदर केमिकल सब्सटेंसेस, आउ किसी स्पेसीज रे कौन हो मिक्स है कि प्रेजेंट थी आइदर अदर केमिकल सहित मिक्स है कि प्रेजेंट थी ना तो इंडिपेंडेंटली प्रेजेंट थी. तो मोस्ट ऑफ द जितकी भी ड्रग प्रेजेंट हो सब मिसिकी एक था. तो से सब को ड्रग जाक जो प्लांट रे प्रेजेंट अच्छी से कमी जाणी हम. प्लांट एनाटॉमी स्टडी कले, तार इंटरनल स्ट्रक्चर स्टडी कले जाणी हम ड्रग. तो आइडेंटिफाई कर कि गोटे पर्टिकुलर प्लांट रे को टाइप ऑफ ड्रग प्रेजेंट हो जोटा कि मेडिसिन तैयारी रे हेल्पफुल हो पार. तो प्लांट एनाटॉमी द्वारा ये जो प्रॉब्लम टा सॉल्व हो पार्च कि को पर्टिकुलर प्लांट रे को पर्टिकुलर ड्रग प्रेजेंट होकर आइडेंटिफाई कर देन एक्सट्रैक्ट कर एक्सट्रैक्ट पर प्यूरीफिकेसन करेन ड्रग हेल्प ड्रग र प्रिपेरेसन हेल्पफुल हम. सो प्लांट एनाटॉमी प्लेस्ड ए मेजर रोल इन फार्माकोग्नोसी एस्पेशियली दुईटा वे रे जोटा कि आइडेंटिफिकेशन एंड एनाटॉमिकल कैरेक्टराइजेशन ऑफ ड्रग एल्डिंग प्लांट्स एंड सेकेंड रे होची जोटा कि एक्सेसिंग और एनालाइज कर द लोकेशन प्लांट रो को पार्ट रे प्रेजेंट रहुची देन ताकु एक्सट्रैक्ट करके प्यूरीफिकेशन कर ड्रग. मेनली जो दुईटा पॉइंट जो अच्छी आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रॉपर ड्रग और सेकेंड हूँ जोटा कि एनालाइज और लोकलाइजेशन एंड प्यूरीफिकेशन ये दुईटा प्लांट एनाटॉमी रे जो हो प्लांट एनाटॉमी जो फार्माकोग्नोसी रे बहुत हेल्पफुल हो पार्ची. तो बेसिकली ये जो डिफरेंट टाइप ऑफ तुम एग्जांपल अच्छी मुझे नोट्स पठेदेवी लिखिदेव. तो कौन पाई हेल्पफुल होची आउ केमिति हेल्पफुल होची
इंटरनल स्ट्रक्चर टा में स्टडी कर चुकली तो प्लांट रो को पार्ट रे को टाइप ऑफ टिश्यू प्रेजेंट हो छि और से टिश्यू रे कोन कोन प्रेजेंट हो छि ड्रग सब ए सब कोन हो छि हेल्प कर हेल्पफुल हे पार छि फार्माकोग्नोसिस में तो जते बेले इंटरनल स्ट्रक्चर स्टडी करा जाउ छि ताकू प्रॉपर सेक्शन कटिंग करा जाउ छि जोटा कि LSTS लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन ट्रांसवर्स सेक्शन ए सब कट करा जाउ छि देन ताकू प्रॉपर स्टेनिंग करा जाउ छि डिफरेंट डाई यूज करके देन अंडर माइक्रोस्कोप ताकू डिटेल स्टडी करा जाउ छि तो ये सब कले कौन मानने कौन जापर डिटेल स्ट्रक्चर जापर तार को टाइप ऑफ प्लांट रो को टाइप ऑफ टिश्यू प्रेजेंट हो टाइप ऑफ सेल प्रेजेंट हो तो ये सब जाक हेल्पफुल हो फार्माकोग्नोसिस देयरफॉर नॉलेज ऑफ प्लांट एनाटॉमी इज यूजफुल इन फार्माकोग्नोसिस एतकी रहला फार्माकोग्नोसिस हेल्पफुल स्कोप ऑफ प्लांट एनाटॉमी देन सेकेंड हो सिस्टमेटिक और टैक्सोनॉमी एंड फॉरेंसिक स्टडी सेटा हमें नेक्स्ट क्लास रे